पानी ला रहा क्या कोई? नहीं ला इधर क्यों रे? क्या 20 लाख रुपए चल रही है ये चांदी चौक उसके साथ जाना Ông nhìn sẽ hello इधर रखो अरे इधर इधर क्यों डरते नहीं हो ऊपर कर दे भाई क्या हुआ भाई लिफ्ट के पूरे वो बोल रहा हूँ कहाँ गए ये तो ऊपर जा क्या कर रहे हो? हमारी मम्मी को बता दें कि थर्ड फ्लोर -2 क्यों बन रही वो पहन के इतनी वो मैं तो पूरे टाइम सीढ़ियों पे डांस करना सही होता है क्यों रे अरे ये तुम्हारे होने तो এগুলো দেখে রেখেছি হ্যাঁ বুঝাই যাচ্ছে सॉस दिखाइए बच्चे देखो नीचे नहीं बच्चे सो गए किसी की दवा नहीं